वायरिंग कर दो। बैठना ना थोड़ा जिसमें अच्छा बना चाहिए। सिखा था सोला सिखा था। हाँ हाँ इंडिकेटर बंद कर दो भाई। साइड स्टैंड हाँ बंद कर दो फिर फिर बुझा दो। और धक धक करता हुआ जीवगा। और मॉडल साइन में एक जगह जिसे तुम्हारे गुरुजी हो गए। हां लेकिन साथ साथ हम देखिए आप ज़्यादा सामान डालेंगे नहीं है फालतू केबल है कहा जाता देखा कम भी वाला ये ग्राह हो गए ये सब फ्यूज बॉक्स ज़्यादा ग्राह हो गए हो गए चलो ठीक है ब्रेक रखूंगा बस